अस्सलाम वालेकुम। आज हम पढ़ने वाले हैं साउंड्स ऑफ इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स कि इंग्लिश अल्फ़ाबेट्स उर्दू में आवाज़ें कैसी देती हैं। यह हमारा लेसन नंबर 4 है और इससे पहले हम 3 लेसन कर चुके हैं जो ऑलरेडी यूट्यूब पर मौजूद हैं हमारे चैनल पर। तो चले शुरू करते हैं। इनमें सबसे पहले आता है ए जो है अलिफ, बड़ी ए और आइन की आवाज़ देता है। ठीक है, ए अलिफ, बड़ी ए और आइन की आवाज़ देता है। बी बे की आवाज़ देता है, जैसा बुक। ठीक है। सी सीन और काफ की आवाज़ देता है, जैसा सेंटर, अकॉर्डिंग वगैरह। डी डाल की आवाज़ देता है, डी डाल की आवाज़ देता है, जैसा डॉक्टर, डॉग। ठीक है, डक वगैरह। ई छोटी ए और बड़ी ए की साउंड्स की आवाज़ देता है। ई छोटी ए और बड़ी ए की आवाज़ देता है। एफ फे की आवाज़ देता है, एफ फे की आवाज़ देता है, जैसा मेरा नाम फ़हीम है ना, फ़हीमुल्लाह खान। ठीक है, यहाँ पर उन्होंने फे का आवाज़ दिया। जीम और गाफ दोनों की आवाज़ देता है। ठीक है, जीम और गाफ दोनों की आवाज़ देता है, जैसा गोल्ड। यहाँ पर उन्होंने गाफ का आवाज़ दिया। एच है जिम हा है वाला, है और है की आवाज़ देता है। ठीक है। आई और बास टाइम ए की आवाज़ भी देता है। ठीक है, आई और बास टाइम ए की आवाज़ भी देता है। जे जिम की आवाज़ देता है, जैसा जूस। ठीक है, जूस। के जो है काफ की आवाज़ देता है, के काफ की आवाज़ देता है, जैसा किंग। ठीक है, किंग, नाइफ वगैरह। एल लाम की आवाज़ देता है, एल लाम की आवाज़ देता है, जैसा लाइट। एम मीम की आवाज़ देता है, एम मीम की आवाज़ देता है, जैसा मैंगो। ठीक है, एन जो है ये नून की आवाज़ देता है, एन नून की आवाज़ देता है, जैसा नाइट वगैरह। नेक्स्ट है ओ जो है ये वाव की और ओ की आवाज़ देता है, ओ वाव और ओ की आवाज़ देता है, जैसा ऑफिस। ठीक है, यहाँ पर उन्होंने ओ का आवाज़ दिया। ठीक है, नेक्स्ट है पी पे की आवाज़ देता है। ठीक है, पे की आवाज़ देता है, जैसा पाकिस्तान। ठीक है, नेक्स्ट है क्यों जो है ये कश्मीरी काफ और काफ की आवाज़ देता है, क्यों काफ और काफ की आवाज़ देता है। ठीक है, आर रे की आवाज़ देता है, आर रे की आवाज़ देता है। नेक्स्ट है एस जो है ये से, स्वाद, सीन
और बास टाइम जे की आवाज़ देता है। ठीक है, एस से, स्वाद, सीन और जे की आवाज़ देता है। और टी जो है ये ते और त्वे की आवाज़ देता है। ते और त्वे की आवाज़ देता है। ठीक है, नेक्स्ट है यू की आवाज़ देता है, जिस तरह यूनिवर्सिटी। ठीक है, यूनिवर्सिटी। और पेश यानी जो पेश वाले लफ्ज़ हैं इनकी आवाज़ देता है। नेक्स्ट है वी जो है ये वाव की आवाज़ देता है। वी वाव की आवाज़ देता है, जैसा वावल्स। ठीक है, वावल्स हम पढ़ चुके हैं ना। डब्ल्यू भी वाव की आवाज़ देता है। ठीक है, जैसा वाटर, वंडरफुल वगैरह। ठीक है, एक्स जो है ये एक्स की, रे की, काफ की और सीन की आवाज़ देता है। नेक्स्ट है वाई छोटिए, बड़िए और आई की आवाज़ देता है। ठीक है, वाई छोटिए, बड़िए और आई की आवाज़ देता है। और नेक्स्ट लास्ट है जेड या जी जो है जाल, जे, जाल, ज़्वे, ज़्वाद, इन चारों की आवाज़ देता है। ठीक है, जैसे ज़ेब्रा वगैरह। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर आपके जहन में कोई सवाल हैं तो प्लीज़ आप हमसे पूछ सकते हैं कमेंट्स में। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, ताकि आपको हमारे हर नई आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। थैंक यू, अल्लाह हाफिज़।